एक दिन एक चालाक बंदर ने एक मामूली से कुत्ते को शेर बना दिया। कुत्ता दहाड़ मारता है, बाकी कुत्ते डर जाते हैं। बाकी कुत्तों ने देखा तो सब बंदर के पास दौड़ते चले आए। हमें भी शेर बनाओ। कुत्ते बोले, बंदर भैया, हमें भी शेर बना दो ना। बंदर मुस्कुराता है, एटीट्यूड में चश्मा लगाता है। बंदर, शेर बनने से पहले थोड़ा काबिल तो बनो, वरना शेर बनकर भी पूंछ हिलाते रहोगे। कुत्ते शर्म से सर झुका लेते हैं। हा हा हा, सीख, बनना है तो असली शेर बनो, दिखावे वाला नहीं। ऐसी स्टोरी सुनाने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।